दोस्तों, आज मैं आप लोगों को मिला की दवा बताऊंगा। खांसी जुखाम बुखार के लिए मिला के दवा बताऊंगा कि आप लोग ये दवा लीजिए, आपको आराम हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो दवा कुछ ऐसी है, मैं बताता हूँ अभी। दोस्तों, नॉर्मल जुखाम बुखार रहेगा, जैसे 1-2 दिन का रहेगा, 3-4 दिन का रहेगा, आराम हो जाएगा। लेकिन ज़्यादा दिन जब हो जाएगा तो उसके लिए दोस्तों आपको दूसरी दवा लेनी पड़ेगी, सिरप पीना पड़ेगा, कुछ इस तरह से हो जाता है फिर ज़्यादा दिन का होने के बाद। ओके दोस्तों, तो दवा कुछ ऐसी है। देखिए दोस्तों, ये है एल्डिजेसिक, ये है मंटोकास्ट एलसी, और ये है एसिलाक 150, ये है डेनिस। ओके दोस्तों, तो मैं बताता हूँ। ये मंटोकास्ट एक ले लीजिए, एक एल्डिजेसिक ले लीजिए। हाँ तो दोस्तों, मैं ये बता रहा था आप लोगों को, ये जुखाम खांसी बुखार जिस सर और दर्द करता है हल्का फुल्का, तो ये दवा आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, ये मंटोकास्ट एलसी है और ये एल्डिजेसिक है, ये डेनिस है, ये एसिलाक है। एक सब में से खा लीजिए। 2 खुराक खाते ही आप लोगों को आराम मिल जाएगा। दोस्तों, अगर सर ज़्यादा दर्द कर रहा हो तो आप इसे हटाइए और इसे लाइए। ये फैंसीटा टैबलेट है। दोस्तों, आप लोगों को ये आइबोपैरा बहुत सारी कंपनियों में मिल जाएगा, बहुत सारे नाम से मिल जाएगा। तो देखिए, आइब्रोफेन एंड पैरासीटामोल टैबलेट, ये और बेस्ट कर देगा अगर ज़्यादा सर दर्द कर रहा हो तो। ओके दोस्तों, तो ये था आपका सर्दी जुखाम बुखार के लिए। मैं कई दिन से सोच रहा था आप लोगों के लिए ये बता दूं, क्योंकि आजकल ज़्यादा जुखाम बुखार हो रहे हैं, खांसी आ रही है। तो यही था दोस्तों। जाते जाते माँ ज्योति मेडिकल एंड सर्जिकल एजेंसी को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबा दें, नोटिफिकेशन आती रहेगी। ओके दोस्तों, लव यू, बाय बाय, टेक केयर।